This call is now being recorded. Very good morning to all of you. I think my voice is clear to you. This is our lecture number 22 for the management, and almost today, inshallah, we will complete our unit number 3, and only 2 units remain, one, and both are very short. We are also on the verge of completing our syllabus because our term end is somewhat about 19 June or from 22nd of June, your examination will start, that is oral, practical, etc. Whatever work is allotted to you, you should complete on time and submit it. You are working from the home. This is the pandemic situation for us. Still, the educational institutions are not allowed. We are working online, and the lectures are delivering online, and also you are joining the lectures. Very few are joining the lectures, but still the course materials are given all the students so that they will benefit it, and their education and learning will not stop. And I request all the students, they will, before I told you, you should join on time so that there should not be any disturbance in the classes. Today's unit, the outcome is describe the managerial control action and the remedial measures required. Okay. So this unit number 3 is the real use of principle of directing and controlling of implementing the plans, and also we are completing the directing part, and we are also to complete the controlling part as a unit number 3. So this one is your learning manual given by the MSDT. The content of today's lecture is the controlling method and steps in the control process. Control means yani overall control of the work or activities, management of material, management of cost flow in the organization by some person is overall responsible for that. Generally, general managers are there, project managers are there, and they are controlling all these things in the organization. Okay, so control means to look after and that each of activity or each process or each type of budgeting or cost flow, marketing, everything should be under control, and the work is going on as per required or as per plan by the manager. We will see the steps.
using control process and controlling methods. There are different methods to apply the controls, how to control the work at the site, how to control the work at the production level, at the marketing level, different levels in the organizations. Also different types of agile and its advantages, and the controlling tools we will see today. So steps in controlling process. Controlling is a systematic process involving the following steps. Controlling is a systematic process involving the following steps. Control करना यानी कोई भी organizer में आपको जो responsibility दी है वो बराबर स्टैंडर्ड नॉर्म के हिसाब से फॉलो हो रही है, कंप्लीट हो रही है, और उसके रिजल्ट्स जो आपके स्टैंडर्ड्स के साथ मैच हो रहे हैं, तो ये कंटिन्यूस देखना, इसको क्या बोलते हैं हम लोग, कंट्रोल बोलते हैं. तो सेटिंग परफॉर्मेंस इन स्टैंडर्ड इज द फर्स्ट स्टेप. कोई भी ऑर्गेनाइजेशन है, कोई भी आपका साइट हो या कोई भी आपका प्रोजेक्ट हो, आप पहले उसकी प्लानिंग करते हैं, उसका स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस फिक्स करते हैं. जैसे कि अगर कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री ले लें तो हमको मालूम होता है कि एक पर्सन एक लेबर मिल के इतना ब्रास ब्रिक वर्क करते हैं, डिप वर्क करते हैं. एक पर्सन एक लेबर मिल के इतना कॉन्क्रीटिंग करते हैं, है ना. तो दैट इज नथिंग बट द सेटिंग ऑफ द परफॉर्मेंस स्टैंडर्ड. इसी तरह इतना मटेरियल एक वीक में आपका खपत होगा या लगेगा, है ना, लगना चाहिए. नहीं लग रहा है तो क्यों नहीं लग रहा है, दैट क्वेश्चन ही अराइजेस. दैट इज द पार्ट ऑफ योर कंट्रोलिंग. ओके, सो दैट्स व्हाई द सेटिंग द परफॉर्मेंस स्टैंडर्ड इज द फर्स्ट स्टेप इन द कंट्रोल प्रोसेस. एंड देन सेकंड इज द मेजरमेंट ऑफ एक्चुअल परफॉर्मेंस. मेजरमेंट डेली रिपोर्ट हम बनाते हैं, साइड पर इतना सीमेंट कंजम्पशन हो गया, इतना स्टील लग गया, है ना, इतना कंक्रीटिंग वर्क हो गया, इतना ब्रिक वर्क हो गया. हम एक्चुअल परफॉर्मेंस को डेली मेजर करते हैं और फिर उसको हम लोग स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस से कंपेयर करते हैं. या तो आप हफ्ते में कंपेयर करते हैं, या कुछ तो प्रोजेक्ट में आप जो रिपोर्ट है वो आप मंथली मंथ में कंपेयर करते हैं, और डेली रिपोर्ट भी आप बनाते हैं. तो दैट इज नथिंग बट द मेजरमेंट ऑफ एक्चुअल परफॉर्मेंस व्हाट इज गोइंग ऑन द प्रोजेक्ट और द ऑर्गेनाइजेशन. अगर हम देखेंगे फैक्ट्री में अगर काम हो रहा है, तो प्रोडक्ट हो रहा है, तो एक दिन में हम लोग डिसाइड करते हैं कि इतना मीटर कपड़ा बनना चाहिए या 100 ब्लॉक्स आपके एक दिन में बनना चाहिए, और वो नहीं बन रहा है तो हम फिकर करते हैं कि यार क्यों नहीं बन रहा है, है ना. दैट इज नथिंग बट द मेजरमेंट ऑफ एक्चुअल परफॉर्मेंस. एंड देन एक्चुअल परफॉर्मेंस इज कंपेयर विद द स्टैंडर्ड यू आर सेट. कंपैरिजन ऑफ एक्चुअल परफॉर्मेंस विद स्टैंडर्ड्स इज द थर्ड स्टेप. एंड देन इफ देयर इज एनी डेविएशन, इफ देयर इज एनी डेविएशन मीन्स जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि अगर 100 पीसेस बनना चाहिए तो 91 में 10 पीस क्यों नहीं बन रहे, तो 10 पीस क्या हो गया, आपका डेविएशन हो गया. क्या हो गया, उसको हम बोलते हैं डेविएशन, है ना, स्टैंडर्ड से अलग. तो दैट इज नथिंग बट द डेविएशन. अब ये डेविएशन क्यों है, उसको हम स्टडी करते हैं, उसको क्या बोलते हैं, एनालाइजिंग डेविएशन, है ना. कोई एक मेसन है, लेबर आपने डिप्लॉय किया, उनको ब्रिक दे दिया, उनको सैंड दे दिया, उनको सीमेंट दे दिया, उनको पानी दे दिया, वाटर दे दिया, सब दे दिया आपने. अब उनको बोला कि ये इतना काम इतने दिन में होना चाहिए. उन्होंने काम किया, काम कम आया, तो आप बोलेंगे क्यों कम आया. दैट इज द डेविएशन. एक ब्रास होना था, 0.75 ब्रास हुआ, तो 0.25 ब्रास क्या, क्यों प्रॉब्लम आया, क्यों नहीं हो गया. दैट इज द डेविएशन. एंड वो डेविएशन क्यों हुआ, तो फिर वो बोलेगा साहब ऐसा हो गया, ये ओनर आ गया था, ये काम में लगा दिया था. दैट थिंग्स आर हैपनिंग एवरीवेयर, है ना. फैक्ट्री में मेंटेनेंस का काम आ गया मशीन में, इसलिए डेविएशन आ गया. तो फिर क्या करते हैं हम लोग, टेकिंग अ करेक्टिव एक्शन, उसके
रिजर्व करते हैं और उससे हमको मालूम होता है करेक्टर रिजर्व से कहाँ पर अरे मिस्टेक हमको मालूम होती है, हम उसके लिए करेक्टिव मेजर्स करते हैं और फिर उसका सोल्यूशन हम ढूंढ कर निकालते हैं और ताकि आगे ये डेविएशन जो हुआ है ये नहीं हो। तो ये पूरा कंट्रोलिंग प्रोसेस है और हम आपको हर प्रोजेक्ट में, आपको हर ऑर्गेनाइजेशन में इसको करना पड़ता है ताकि प्रॉपर जो हमारा एंड ऑब्जेक्टिव है, जो हमारा आउटकम है वो हमको मिलना चाहिए, है ना। हर एक का कुछ ना कुछ आउटकम होता है ना। तो वो आउटकम अगर हमको मिल रहा है तो हम बोलेंगे कि हमारा प्रोसेस इज वर्किंग इन करेक्ट वे, अदरवाइज यू हैव टू टेक अ करेक्ट एक्शन एंड दैट इट शुड बी अगेन सेटिंग अ न्यू स्टैंडर्ड। Again, you will take the measurement, again you will compare, then again you will analyze the deviation. If it is zero, then your work is going correctly and this cycle is continuous. In this flowchart also you can see setting a performance standard, the measurement and actual performing, coming actual performing with the standard, analyzing deviation and taking corrective action. So this is the 5 steps in the process of controlling. So one by one, the first step is the controlling process is setting up performance standard. Standard test karna ye pehla hi hamara job hai. Dusra hai, standards are the criteria against which actual performance one is to be measured. Definitely, jo standard criteria hum set karte hain उसके ऊपर से जो एक्चुअल आपका परफॉर्मेंस है, जो एक्चुअल प्रोडक्शन है आप बोल सकते हैं, या एक्चुअल एक्टिविटीज जो आपकी परफॉर्म होती है, फिनिश होती है, उसका मेजरमेंट को चेक करने के लिए, कंपेयर करने के लिए स्टैंडर्ड क्राइटेरिया हम सेट करते हैं। ओके स्टूडेंट ज्वाइनिंग लेट, दे शुड ज्वाइन ऑन टाइम फॉर नेक्स्ट लेक्चर। द स्टैंडर्ड सर्व एज अ बेंचमार्क towards which an organization is strive towards. Standard क्या एक benchmark set करता है, उससे कम हुआ तो क्यों कम हुआ, ये deviation, उससे ज्यादा हुआ तो क्यों ज्यादा हुआ, worker ने अच्छे से काम किया, मेहनत किया, हम उसको reward देते हैं। तो कम और ज्यादा, अच्छा और बुरा, loss और benefit, ये हम कैसे check करते हैं, जो परफॉर्मेंस स्टैंडर्ड हम सेट करते हैं उससे कंपेयर करके हम चेक करते हैं, फिर एक कंक्लूजन पर हम पहुंचते हैं। तो ये बेंचमार्क है असेसमेंट करने का, स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस सेटिंग। ओके देन स्टैंडर्ड्स कैन बी सेट इन बोथ इन क्वांटिटेटिव एज वेल क्वालिटेटिव टर्म्स। स्टैंडर्ड हम सिर्फ क्वांटिटेटिव टर्म्स में नहीं करते कि भाई मुझको 100 ब्लॉक बनाना है ना, लेकिन 100 ब्लॉक बनाने के तो हर ब्लॉक की जो स्ट्रेंथ है इट शुड बी 7 MPa, है ना, 7 Nm² उसकी स्ट्रेंथ आना चाहिए। और आपने 100 ब्लॉक बना लिया लेकिन प्लस 50 ब्लॉक की स्ट्रेंथ जो है 7 MPa से कम है, तो आपने वो जो स्टैंडर्ड सेट किया वो रीच किया क्या, को हासिल किया क्या, नहीं हासिल किया, क्योंकि आपने स्टैंडर्ड जो सेट किया है एक तो क्वांटिटेटिव है, वो दूसरा क्या है क्वालिटेटिव है, तो क्वालिटी नहीं मिली यानी आपने बराबर परफॉर्म नहीं किया और कंपेरिजन करने पर क्वांटिटेटिव एज इज क्वालिटी टर्म्स, इसका मतलब यह है कि आप कोई स्टैंडर्ड सेट करते हैं उसकी क्वालिटी भी आप सेट करते हैं। ऐसा नहीं कि अगर प्रोडक्शन ज़्यादा करने के चलने चक्कर में हम क्वालिटी खराब करें, क्वालिटी खराब करेंगे तो अब 7 MPa का स्ट्रेंथ जो ब्लॉक में है और एक ब्लॉक में 5 MPa का स्ट्रेंथ है तो कौन सा प्रीफर करेंगे लोग, कॉस्ट सेम है तो लोग डेफिनेटली जिसकी स्ट्रेंथ ज़्यादा है वो प्रीफर करेंगे। इसके लिए स्टैंडर्ड जब भी हम सेट करते हैं तो स्टैंडर्ड जो है वो
क्वांटिटी टर्म्स में और क्वालिटी टू टर्म्स दोनों में सेट करते हैं, है ना। अब मैंने एक फॉर एग्जांपल एक साइट के ऊपर दो मेसन को लगाया, एक मेसन एक लेबर दूसरी तरफ लगाया, एक मेसन एक लेबर तीसरी तरफ लगाया, एक मेसन एक लेबर ने 1.5 बरास काम किया, एक मेसन लेबर ने 1 बरास काम किया। अब एक जिसने 1 बरास काम किया, मैं उसका लाइन लेवल उसके जो उसने जो रैंकिंग किया है, जो ज्वाइंट्स काटे हैं वो सब बराबर रखा उसने, और जिसने 1.5 बरास काम किया, काम तो किया लेकिन लाइन में नहीं है, लेवल में नहीं है, उसने बराबर ज्वाइंट्स नहीं काटे हैं, कैसे कैसे काम कर दिया है, तो आप उसको कबूल करेंगे क्या 1.5 बरास काम को? नहीं कबूल करेंगे, आप बोलेंगे भाई उसको 1 बरास ही दे लेकिन क्वालिटी खराब मत कर, सही है ना। क्योंकि आप आपके क्वालिटी पे आपका सेल डिपेंड होता है, तो डेफिनेटली आप उसको बोलेंगे कि भाई प्लीज आप मुझको काम इतना ही दे लेकिन क्वालिटी मेंटेन कर, तो दैट इज नथिंग बट द सेटिंग ऑफ द स्टैंडर्ड। देन द क्वांटिटी स्टैंडर्ड्स दैट इन टर्म्स ऑफ कॉस्ट टू बी इनकर्ड, कॉस्ट के ऊपर रेवेन्यू टू बी अर्न, क्या रेवेन्यू आपको जनरेट करना है ना, कितना रेवेन्यू जनरेट होगा आपको इस काम से, प्रोडक्ट यूनिट्स टू बी प्रोड्यूस एंड सोल्ड, कितने यूनिट बनना चाहिए, कितनी बेचना चाहिए, ये स्टैंडर्ड सेट करते हैं हम। टाइम टू स्पेंड परफॉर्मिंग टास्क, अगर आप बोलते हैं कि 100 यूनिट प्रोड्यूस होना चाहिए तो 100 यूनिट प्रोड्यूस करने के लिए कितना टाइम लगना चाहिए, ये सब चीज क्वान्टिटी स्टैंडर्ड सेट में आता है। क्वालिटी इन द स्टैंडर्ड सेल में इम्प्रूव गुडविल एंड मोटिवेशन लेवल और एम्प्लॉय, है ना, क्वालिटी मेंटेन होना चाहिए, जो स्टैंडर्ड आपने सेट किया है क्वालिटी के लिए, जैसे कि मैंने ब्लॉक का स्ट्रेंथ का बताया आपको, है ना। तो वो एक एग्जांपल है, ऐसे मेनी थिंग्स यू कैन फिक्स एंड यू कैन स्टूडेंट जस्ट ज्वाइनिंग फॉर द अटेंडेंस, दे डोंट नो द नीड फॉर द लेक्चर, दे आर डिस्टर्बिंग ऑल द क्लास, देन बी फ्लेक्सिबल इनफ टू मॉडिफाई व्हेन यू आर रिक्वायर्ड। इट मींस दैट इफ देयर इज समथिंग रॉन्ग देन यू शुड बी थिंक ओवर दैट एंड ओवरकम दैट इशू, दैट इज नथिंग बट बी फ्लेक्सिबल इनफ टू मॉडिफाई व्हेन यू आर रिक्वायर्ड। नाउ द सेकंड इज मेजरमेंट ऑफ एक्चुअल परफॉर्मेंस। Once performance standard is set, the next step measurement of actual performance. Actual performance, कितना काम होना चाहिए, क्या टास्क दिया वो कंप्लीट होना चाहिए, तो दैट इज नथिंग बट द मेजरमेंट ऑफ एक्चुअल। देयर आर सेवरल टेक्निक्स फॉर मेजरमेंट ऑफ परफॉर्मेंस, दीज इंक्लूड पर्सनल ऑब्जर्वेशन, सैंपल चेकिंग, परफॉर्मेंस रिपोर्ट। तो आप मेजरमेंट कैसे चेक करेंगे, है ना, पर्सनल ऑब्जर्वेशन से आप विजिट करेंगे साइट पर, आप विजिट करेंगे प्रोजेक्ट पे, आप विजिट करेंगे जहाँ पर आपका मटेरियल बन रहा है, आप क्वालिटी चेक करेंगे, पर्सनल ऑब्जर्वेशन इसको बोलेंगे। सैंपल चेकिंग, जैसे कि मैंने बोला कि अगर 7 MPa का ब्लॉक मुझे बना रहे हैं और मैं उसको चेक करूँगा रैंडमली, आप पूरे सैंपल तो चेक नहीं कर सकता, तो मैं 100 के लॉट में से 3 सैंपल निकालूंगा, तो मुझको समझ में आ जाएगा कि यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम है। अगर तीनों ही आपको बराबर वैल्यू नहीं दे रहे हैं तो आपको वापस से सैंपलिंग करना पड़ेगा, और सैंपल चेक करना पड़ेगा, तो भी सैंपल चेक, उससे आपको मालूम पड़ेगा कि क्वालिटी स्टैंडर्ड आपका बराबर है। परफॉर्मेंस रिपोर्ट डेली आपका जो काम आ रहा है उसका रिपोर्ट आप बनाते हैं, वीकली रिपोर्ट बनाते हैं, मंथली रिपोर्ट बनाते हैं, एनुअल रिपोर्ट बनाते हैं, ऑल आर द नथिंग बट दे आर कॉल्ड एज द परफॉर्मेंस। फॉलोइंग आर द वेज ऑफ मेजरिंग द परफॉर्मेंस, कैसे मेजर कर सकते हैं परफॉर्मेंस को। प्रिपेयरिंग परफॉर्मिंग रिपोर्ट ऑफ एन एम्प्लॉय, एम्प्लॉय का इंडिविजुअल आप रिपोर्ट परफॉर्मेंस रिपोर्ट बना सकते हैं, लेबर के टर्म्स में देखें आप अगर, तो मेजर द कंपनीज परफॉर्मेंस बाय कैलकुलेटिंग ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो, दिस इज डेबिटर टर्नओवर रेशियो, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट रेशियो, करंट रेशियो एट पीरियोडिक इंटरवल्स, दीज आर नथिंग बट टू चेक द परफॉर्मेंस विद द स्टैंडर्ड, दीज रेशियोज आर कैलकुलेटेड एंड द व्हाट ग्रॉस प्रॉफिट वी आर सेट इन
transgender, we are getting or not getting, all these things are nothing but to calculate the performance. Inspect every unit of sample checking, ensure the quality standard. So, हर यूनिट पे जहाँ पर भी आपका चल रहा है वहाँ पर आप जाएंगे चेक करेंगे, और अगर वो सैंपल चेकिंग आप जो करते हैं अगर क्वालिटी स्टैंडर्ड से मैच होता है तो आप बोलेंगे ठीक है ओके वेल डन, अदरवाइज इट इज नॉट मैचिंग विद द क्वालिटी स्टैंडर्ड आपको डाउट होगा, देन अगेन यू आर चेकिंग द सैंपल, और अगर वहाँ पर फुलफिल होता है तो आप बोलेंगे ठीक है, अदरवाइज अगेन यू हैव टू चेक द सैंपल एंड वेयर इज द प्रॉब्लम यू हैव टू आइडेंटिफाई एंड देन करेक्टिव मेजर्स आर टू बी टेकन टू ओवरकम दैट. Then this comparing the actual performance with a standard, इसके पहले से भी हमने बात किया, so this step involves comparing the actual performance with standards laid down in order to find the deviation. है ना, standard हमने set किया, actual जो काम है उसका measurement set किया, अब वो दोनों के बीच में compare करेंगे, है ना, अगर वो compare करने में हमको मालूम पड़ता है कि there is as per the standard, हम बोलेंगे okay, the work is going in the right direction. Otherwise, if there is deviation, then you need to leave the analyzing of that deviation to where the actual problem is there, why deviation is arises. For example, performance of a salesman in terms of units sold. Yani ek salesman jo hai, usko hum daily ka target dete hain ki bhai 10-20 aapka sale hona chahiye. Isme agar 10 पीस डेली सेल कर गया है तो वो अपना जो वो है टारगेट अचीव कर रहा है, वो अचीव कर रहा है, अदरवाइज नहीं तो क्या है कि आपको उसको बोलना पड़ेगा या आपको नोटिस देना पड़ेगा या उसको समझाना पड़ेगा या रिटर्न देना पड़ेगा, दैट इज टू बी इफ इज नॉट देन analyzing deviation means deviation in key areas of business need to be attended more urgently as compared to deviation in certain significant area. Critical point control and management by exception should be used by the manager. So deviation humko critical point control we have to say check. And the check point you use, the work is going or not. If there is deviation, then that deviation will be analyzed and the corrective action should be taken. The final step in controlling process is to take the corrective action. अब उनको मालूम पड़ गया है कि problem है, तो problem को किस तरह resolve करेंगे? उसको हम क्या बोलते हैं? We will say that corrective action. अब डिफेक्टिव अगर मटेरियल है तो चेंज द क्वालिटी स्पेसिफिकेशन फॉर द मटेरियल यूज, है ना, कहाँ पर प्रॉब्लम है, जो रॉ मटेरियल है उसमें प्रॉब्लम है या आप जो वर्कर काम कर रहे हैं उनके अंदर प्रॉब्लम है, मिक्सिंग में प्रॉब्लम है, प्रॉपर मिक्सिंग अगर मटेरियल की नहीं है तो एंड प्रोडक्ट सही नहीं आ रहा है, तो डिफेक्टिव मटेरियल है तो क्वालिटी ऑफ द स्पेसिफिकेशन ऑफ मटेरियल यूज टू चेक, एंड डिफेक्टिव मशीनरीज अगर है to repair the existing machine or replace the machine if it is cannot be repaired, hai na, your machining aapka defective hai so definitely a defective product degi usko repair karna chahiye, otherwise usko change kar dena chahiye. Upgrade machinery, undertake the technology upgradation. So day by day aap dekhte hain ki technology enhance ho rahi hai, mechanical machines aaye, uske baad pehle to हाथ से मोल्ड बनाते थे हम लोग, हाथ से मैन्युफैक्चरिंग करते थे, हैंड मिक्सिंग होती थी, बाद में मिक्सर आ गया, फिर उसके बाद अच्छे स्टैंडर्ड मोल्ड आ गया, फिर वाइब्रेटर आ गया, तो जो कंक्रीट के प्रोडक्ट है वो हमको अच्छी क्वालिटी में मिलने लगी. तो जैसे जैसे टेक्नोलॉजी अपग्रेडेशन हो रहा है वैसे वैसे अब अपने आप को चेंज करते हो तो आपके एक तो स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस वो भी चेंज होता है और उसके हिसाब से आउटपुट जो मिलना चाहिए वो भी आप चेक करते रहते हो और वो चेंज होता है मशीन टू मशीन. डिफेक्टिव प्रोसेस, अगर कोई प्रोसेस में ही आपके डिफेक्ट है
यानी जो प्रोसेस आप अप्लाई कर रहे हो कि पहले ये मटेरियल मिक्स करना है, फिर ये तो उस पर क्वालिटी आपको नहीं मिल रहा है, तो डिफेक्टिव प्रोसेस है। तो आप चेंज करके देखते हो, नहीं, पहले ये नहीं डालना है, पहले ये मटेरियल डाल के देखना, या आधा ये डालेंगे फिर आधा ये डालेंगे। तो वो प्रोसेस के अंदर जो मॉडिफाई है करके हम देखेंगे कि कहाँ पर हम लोग को डिफेक्ट नहीं मिलता है या अच्छा आउटपुट हमको मिलता है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, मॉडिफाइंग द एग्जिस्टिंग प्रोसेस। और अगर उसमें डिफेक्ट है तो उसको मॉडिफाई करना इट इज नेसेसिटी। देन डिफेक्टिव फिजिकल कंडीशंस ऑफ वर्क, डिफेक्टिव फिजिकल कंडीशंस ऑफ वर्क, अगर फिजिकल कंडीशन इंप्रूव द फिजिकल कंडीशंस ऑफ वर्क, है ना। फिजिकल कंडीशंस ऑफ वर्क किसको बोलेंगे आप? अगर हम कहीं पर काम कर रहे हैं और वहाँ का जो टूल्स है वो सही नहीं है, अच्छी कंडीशन में नहीं है, मशीनरी जो है अच्छी कंडीशन में नहीं है, वहाँ का इन्वायरमेंट जो है अच्छा नहीं है, है ना, या बहुत कंजेस्टेड है, तो ऑल दिस विल कट डिफेक्टिव फिजिकल कंडीशन। और उसको हम उसको क्या कर सकते हैं, उसको भी अगर वो उसको भी ओवरकम कर सकते हैं, यू कैन टेक द करेक्टिव एक्शन टू इम्प्रूव द फिजिकल कंडीशन ऑफ द वर्क। नाउ वी सी द कंट्रोलिंग मेथड। अभी तक कंट्रोलिंग प्रोसेस हम देख रहे थे, क्या देख रहे थे, कंट्रोलिंग प्रोसेस, और उसमें कितने स्टेप थे आपके? 5 स्टेप थे। पहला स्टेप आपने देखा था स्टैंडर्ड सेट करना, सेटिंग परफॉर्मेंस स्टैंडर्ड। दूसरा आपने देखा मेजरमेंट ऑफ एक्चुअल परफॉर्मेंस। तीसरा कंपेयर ऑफ एक्चुअल परफॉर्मेंस विद द स्टैंडर्ड सेट बाय यू, एंड देन एनालाइजिंग इफ देयर इज डेविएशन, एंड इफ देयर इज डेविएशन देन यू हैव टू टेक अ करेक्टिव एक्शन। दीज आर द स्टेप्स इन द कंट्रोलिंग प्रोसेस। नाउ द मेथड ऑफ कंट्रोल, द ट्रेडिशनल टेक्निक्स आर पर्सनल ऑब्जर्वेशन, यू आर ऑब्जर्विंग पर्सन टू पर्सन हाउ दे आर वर्किंग एट द ऑर्गेनाइजेशन और इंस्टीट्यूशन, दैट इज नथिंग बट द पर्सनल ऑब्जर्वेशन। देन स्टैटिस्टिकल रिपोर्ट्स दैट यू विल प्रिपेयर, है ना, बेस्ड ऑन द स्टैटिस्टिकल रिपोर्ट यू कैन जज। देन ब्रेक डाउन एनालिसिस, ब्रेक इवन एनालिसिस, दिस इज अ टाइप ऑफ एनालिसिस द मैनेजमेंट, एंड देन बजटरी कंट्रोल, यू कैन से द कॉस्ट कंट्रोल। दिस आर द डिफरेंट टेक्निक्स ऑफ कंट्रोलिंग द वर्क एंड इन द ऑर्गेनाइजेशन। तो पर्सनल ऑब्जर्वेशन इनेबल्स द मैनेजर टू कलेक्ट द फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन, तो इट इज द मैनेजर्स ड्यूटी टू चेक द सुपरवाइजर ड्यूटी टू चेक द वर्क पर्सनल ऑब्जर्वेशन ऑफ ईच एंड एवरी पर्सन, एंड देन दे कैन इट ऑल्सो क्रिएट अ psychological pressure on the employee to perform well, as they are aware that they are being observed personally on their job. So, आज तो और आसान तरीका हो गया है कि we can put the cameras at the workplace, तो उनको कौन क्या कर रहा है वो दिखता है। पहले physical visit की जरूरत थी, लेकिन अब cameras put करके you can see on your mobile. Anywhere in the world, you can see what is going on at your workplace. It is very time-consuming exercise and cannot effectively be used in all kinds of job. आपके पास इतना टाइम नहीं होता है कि आप कंटिन्यूअस आप वॉच रखे ईच एंड एवरी एम्प्लॉय पर, एंड देयर आर मेनी एम्प्लॉयज इन द ऑर्गेनाइजेशन, तो कंट्रोलिंग बाय वन पर्सन इज नॉट इफेक्टिव, तो दैट्स व्हाई दिस मेथड इज लेस इफेक्टिव एंड सब जगह पर ये अप्लीकेबल नहीं होता, पर्सनल ऑब्जर्वेशन। दूसरा है कि स्टैटिस्टिकल रिपोर्ट्स, जैसे कि मैंने बोला कि डेली रिपोर्ट, वीकली रिपोर्ट, और फिर उसको हम कंपेयर करें आपके स्टैंडर्ड से जो आपने सेट किया कि एक वीक में इतना प्रोडक्शन होना चाहिए, एक वीक में इतना वर्क होना चाहिए, और फिर हम उससे कंपेयर करें। इसको क्या बोलते हैं, स्टैटिस्टिकल डाटा का जो रिपोर्ट आप बनाते हैं, चाहे वो ग्राफ के फॉर्म में, चाहे चार्ट के फॉर्म में हो, या टेबल के फॉर्म में हो, आप उसको कंपेयर करते हैं वैल्यूज को, और दैट इज स्टैटिकल रिपोर्ट, दैट इज कॉल्ड स्टैटिकल रिपोर्ट। और इसके बेस पर भी आप
कंट्रोल कर सकते हो, है ना, कंट्रोल इस तरह के आपने जो स्टैंडर्ड सेट किया वो मीट अगर हो रहा है तो मीट से ओके, उससे ज्यादा काम हो रहा है तो आप अप्रिशिएट करेंगे, उससे कम हो रहा है तो आप क्यों कम हो रहा है वो रीजन जानेंगे और उसका करेक्टिव रीजन करेंगे। उसके बाद है ब्रेक इवन एनालिसिस। तो ब्रेक इवन एनालिसिस इज टेक्निक यूज्ड बाय द मैनेजर टू स्टडी द रिलेशनशिप बिटवीन कॉस्ट वॉल्यूम एंड द प्रॉफिट। द ब्रेक इवन एनालिसिस इज टू डिटरमाइन द प्रोबेबल प्रॉफिट एंड लॉसेस एट डिफरेंट लेवल्स ऑफ ऑपरेशन। द सेल्स वॉल्यूम एट विच देयर इज नो प्रॉफिट नो लॉस इज नोन एज ब्रेक इवन पॉइंट। तो जहां पर नो प्रॉफिट नो लॉस है, जैसे यहां पर आप जो देख रहे हैं पी पॉइंट आप देख रहे हैं, तो दिस इज अ ब्रेक इवन पॉइंट। यानी अगर ये मीट हो रहा है एट सम लेवल एट क्यू, तो इसका मतलब ये है कि हमको ना तो प्रॉफिट है तो लॉस है, ना प्रॉफिट है ना लॉस है। तो ब्रेक इवन एनालिसिस टेल अस हाउ मेनी यूनिट्स ऑफ प्रोडक्ट मस्ट बी सोल्ड टू कवर द फिक्स्ड एंड वेरिएबल कॉस्ट ऑफ द प्रोडक्शन। द ब्रेक इवन पॉइंट इज कंसीडर्ड एज अ मेजर ऑफ मार्जिन ऑफ सेफ्टी। ब्रेक इवन एनालिसिस इज यूज्ड ब्रॉडली फ्रॉम स्टॉक एंड ऑप्शन ट्रेडिंग टू कॉर्पोरेट बजटिंग फॉर वेरियस प्रोजेक्ट्स, है ना। उसको किस तरह मालूम करेंगे, ब्रेक इवन पॉइंट इज नथिंग बट इट इज इक्वल टू फिक्स्ड कॉस्ट डिवाइडेड बाय सेलिंग प्राइस पर यूनिट माइनस वेरिएबल कॉस्ट। सो दैट इज नथिंग बट ब्रेक इवन पॉइंट, और वो पॉइंट को हम बोलते हैं कि नो प्रॉफिट नो लॉस, यहाँ पर कोई प्रॉफिट नहीं होता है ना कोई लॉस होता है, ऐसे पॉइंट को हम लोग ब्रेक पॉइंट। इट इज यूजफुल टेक्निक फॉर मैनेजर्स एंड as it is in estimating the profit at different levels of activity. Break even analysis से हमको ये different levels of activity check करने के लिए benefit है, and that can be observed. ये graph है किस तरह ये इसको represent करते हैं graph के जरिए, that is nothing but break even analysis. रेशियो ऑफ फिक्स कॉस्ट टू द सेलिंग प्राइस पर यूनिट माइनस वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट। सी द कंट्रोलिंग मेथड्स में आप आखिरी जो है दैट इज द बजटरी कंट्रोल या कॉस्ट कंट्रोल आप बोलेंगे, या फिर आप बोलेंगे कि मैंने इतना पैसा लगाया है इतना मेरे को महीने भर में मिलना चाहिए, हर महीना इतना इतना मिलना चाहिए। इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं बजटरी कंट्रोल। इसको क्या बोलते हैं, बजटरी कंट्रोल। तो बजटरी कंट्रोल इज अ टेक्निक इन विच ऑल ऑपरेशंस आर प्लान इन एडवांस इन द फॉर्म ऑफ बजट्स एंड एक्चुअल रिजल्ट आर कंपेयर्ड विद द बजटरी स्टैंडर्ड। तो कितना आप पहले से सेट करते हैं कि कितना प्रॉफिट आपको मिलना चाहिए, है ना, फिर आप देखते हैं कि उतना प्रॉफिट आपको मिल रहा है क्या नहीं मिल रहा है, उतना बेनिफिट आपको मिल रहा है क्या नहीं मिल रहा है। तो इसको क्या बोलते हैं, बजटरी कंट्रोल, है ना। आपको कई किस तरह काम हो रहा है फैक्ट्री में, वो आपको उससे लेना देना नहीं। हमारा आउटपुट अगर बजट के हिसाब से कॉस्ट के हिसाब से मुझे इतना प्रॉफिट इतना बेनिफिट मिलना चाहिए, आप उधर क्या कर रहे हैं सुपरवाइजर को बोल देते हैं आप ये करो वो करो, आपको इतना मेरे को अमाउंट हर महीना चाहिए, आपको कैसे सेल करना है, आपको कैसे मार्केटिंग करना है, आपको कैसे प्रोडक्शन करना है, इट इज नॉट माय रिस्पॉन्सिबिलिटी, मुझको इतना अमाउंट चाहिए हर महीना। तो इसको क्या बोलते हैं हम लोग, बजटरी कंट्रोल बोलते हैं। और फिर बजटरी स्टैंडर्ड यही है कि हमको इतना अमाउंट हर महीने में चाहिए या साल में इतना रिटर्न चाहिए, इतना रेवेन्यू मेरा जनरेट होना चाहिए ताकि मैं आगे ये मशीनरी खरीदूँ या इधर इन्वेस्टमेंट करूँ। इट हैज टू टेक नेसेसरी एक्शन थ्रू दैट ऑर्गेनाइजेशन ऑब्जेक्टिव कैन बी definitely every person in the organization or at any project they are working for the money, they are working for the money, hai na. So that's why you should set that standard. It will contain figures of forecast both in terms of time and quantities. So budget control, it will contain the figures, yani amount,
फोरकास्ट ऑफ बोथ इन टर्म्स ऑफ टाइम एंड क्वांटिटी, यानी टाइम यानी इतने टाइम में, टाइम आप बता देंगे 1 महीने में है ना इतनी क्वांटिटी चाहिए, इतना अमाउंट चाहिए है ना, इन टर्म्स ऑफ फिगर आप बता, तो दैट इज नथिंग बट इट ऑल अबाउट द बजटरी कंट्रोल एंड डिफरेंट टाइप्स ऑफ बजटरी कंट्रोल्स आर देयर, दे आर मे बी सेल्स बजट से, द फर्स्ट टाइप सेल्स बजट, स्टेट व्हेन स्टेट्स एंड ऑर्गेनाइजेशनल एक्सपेक्ट टू सेल इन टर्म्स ऑफ क्वांटिटी एज वेल एज वैल्यू, क्वालिटी क्वांटिटी के हिसाब से आपका इतना सेल होना चाहिए, तो इसको हम क्या बोलते हैं सेल बजट। प्रोडक्शन बजट, यू आर प्लान टू प्रोड्यूस इन सम ड्यूरेशन ऑफ पीरियड ऑफ टाइम, इतना आउटपुट आपका मशीनरी का मिलना चाहिए, इफ द प्रोडक्शन आपका महीने में होना चाहिए, ऑल आर द टाइम बॉडेड एज यू कैन सी, सो दिस आर नथिंग बट कॉल्ड एज प्रोडक्शन। मटेरियल बजट, यानी आपको जो प्रोडक्शन करना है उसके लिए आपको कितना रॉ मटेरियल लगेगा, कितना कॉस्ट लगेगा, स्टेटमेंट ऑफ एस्टिमेटेड क्वांटिटी एंड कॉस्ट ऑफ मटेरियल रिक्वायर्ड फॉर द प्रोडक्शन। अभी आप देखेंगे तो हर चीज इंटर रिलेटेड है, ये इससे इंटर रिलेटेड है ना, ये इससे इंटर रिलेटेड है। देन कैश बजट, कैश चाहिए आपको, अमाउंट चाहिए परचेसिंग के लिए, एंटीसिपेटेड कैश इनफ्लो एंड आउटफ्लो ऑफ द बजट, दे आर ऑल्सो इंटरनेटेड। देन कैपिटल एस्टिमेट स्पेंडिंग ऑन द लॉन्ग टर्म असेट लाइक न्यू फैक्ट्री और मेजर इक्विपमेंट, आगे के लिए प्रोग्रेस करने के लिए आप कैपिटल बजट रखते हो, दिस इज ऑल्सो रिलेटेड विद द कितना इन्वेस्टमेंट हमको करना चाहिए, और कैश फ्लो कैसा रहेगा, कितना हम लगाएंगे, कितना रेवेन्यू जनरेट होगा, दैट इज ऑल्सो डिपेंड ऑन द एस्टिमेट स्पेंडिंग ऑन द लॉन्ग टर्म एसेट लाइक न्यू फैक्ट्री या मेजर इक्विप परचेस, तो दैट इज कम अंडर द कैपिटल बजट। देन रिसर्च एंड डेवलपमेंट ऑफ बजट आप, दैट इज रिलेटेड विद द दिस, बिकॉज आप ऑलवेज यू आर थिंकिंग दैट योर प्रोसेस ऑफ प्रोडक्शन और प्रोसेस ऑफ सेल या और प्रोसेस ऑफ परचेसिंग इन सच अ मैनर दैट विल गेट द गुड आउटपुट इन टर्म्स ऑफ मॉनेटरी और इन टर्म्स ऑफ क्वालिटी। तो इसको हम अगर हम रिसर्च से नोट करते हैं, रिसर्च बोले तो हम कंटिन्यूस ये इसमें रहते हैं कि कैसे हम इसको सॉल्व करें, तो दैट इज कमिंग अंडर द रिसर्च एंड डेवलपमेंट, और डेवलपमेंट रिसर्च एंड डेवलपमेंट, तो ऑल दिस आर वेरी इंपॉर्टेंट एंड these are nothing but the types of or different types of budgets that should be included in your planning or in your budgeting. It may be annual budgeting. Generally we are doing annual budgeting for every industries, even though government organizations they are also doing the same. Then the advantages of budgeting, budgeting se kya kya fayde hain. Budgeting focuses on specific and time-bound target and thus helps in attainment of organization objective. So budgeting से हमको तो मालूम पड़ता है कि कहाँ loss, कहाँ फायदा हो रहा है, और उससे हम time-bounded target set कर सकते हैं हमारे objectives को fulfill करने के लिए, जो भी आपका जो objective हम standard set करते हैं, it is very advantageous. You are doing the budgeting. Budgeting is a source of motivation to the employees who know the standard against which their performance will be appraised and thus enable them to perform better. Budgeting से हमको मालूम भी पड़ता है और employee को motivation भी मिलता है कि हाँ अगर हम इतना production करेंगे इतना benefit होगा, company को फायदा होगा तो हम हमारे को appraisal मिलेगा and retain the benefit. Budgeting helps in optimum utilization of resources while allocating them according to requirement of different department. है ना? Budgeting abruptly हमको अगर साल भर में material लग रहा है इतना, और हम एक साल का material पहले ही खरीद ले
पैसा खत्म हो गया, आपका कैश फ्लो नहीं है, मशीन जिसमें मेंटेनेंस मेंटेनेंस करने नहीं पा रहे, तो क्या फायदा हो गया ऐसा मटेरियल खरीदने का? कोई फायदा नहीं। तो बजटिंग की वजह से हमको हेल्प होता है कि मटेरियल हम चार स्टेप में खरीदें, ताकि आपके पास बजट हो, मेंटेनेंस के लिए आपको बजट हो, वर्कर्स के एक्सपेंसेस के लिए आपके बजट हो, फोर्सेल स्टंटस के लिए, और ऐसे एक्सीडेंट के लिए। तो बजटिंग हेल्प करता है हमको एलोकेशन ऑफ द रिसोर्सेज एट डिफरेंट लेवल। बजटिंग इज आल्सो यूज्ड फॉर अचीविंग कोऑर्डिनेशन अमंग डिफरेंट डिपार्टमेंट ऑफ एन ऑर्गेनाइजेशन एंड हाईलाइट द इंटरडिपेंडेंस बिटवीन देम। तो बजट से जो हर डिपार्टमेंट को क्या करना है उनको मालूम पड़ता है, और उनके काम से क्या क्या इफेक्ट हो सकता है वो भी उनको मालूम पड़ता है। फॉर इंस्टेंस सेल्स बजट कैन नॉट बी प्रिपेयर्ड विदाउट नोइंग प्रोडक्शन प्रोग्राम एंड शेड्यूल, है ना। तो सेल्स कितना होगा उसका बजट हम नहीं बता सकते जब तक कि आपका प्रोडक्शन के ताल्लुक से मालूम नहीं है। तो दैट्स व्हाई आर इंटरलेटेड। देन इट फैसिलिटेट्स मैनेजमेंट by exception by stressing on those operations which deviate from budgetary standard is significant. So definitely aap jab budgeting karte ho to aapko maloom hota hai, aur that is nothing but the planning you can say, and based on the cost flow, and that's a very important, and usse humko that we come to know that where we have to put the efforts and where we need to be give attention. From the budgeting we can use. Then the controlling tools. अभी तक controlling method हम लोग ने पढ़े, budgeting के ताल्लुक से हमने पढ़े, this is the last in the controlling process. So we have seen this four types of your controlling method. That is, first one is the personal observation, second is the statistical reports, third one is break even analysis, and fourth one is the budgeting, budgetary control. And then we have seen the different types of budget and then advantages of the budgeting. Now we will see the controlling tools you can use. These include return on investment. आप कितना इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, आपको रिटर्न कितना मिल रहा है, ये पहला टूल है। रेशियो एनालिसिस, इन्वेस्टमेंट और रिटर्न का रेशियो आप कर सकते हैं। तो व्हाट इज द रेशियो एनालिसिस? इज अ क्वांटिटेटिव मेथड ऑफ गेनिंग इनसाइट इनटू कंपनीज लिक्विडिटी, ऑपरेशनल एफिशिएंसी एंड प्रॉफिटेबिलिटी बाय स्टडीइंग इट्स फाइनेंशियल स्टेटमेंट सच एज द बैलेंस शीट एंड इनकम स्टेटमेंट। रेशियो एनालिसिस इसी को हम बोलते हैं कि क्या आपने सेल किया, क्या आपका इनपुट आया, और देन बेस्ड ऑन द बैलेंस शीट यू विल कम टू नो व्हाट इज टू बी एक्शन टू बी टेकन। इफ इट इज गोइंग प्रॉपरली देन यू कैन से दैट इट्स ओके। देन रिस्पॉन्सिबिलिटी अकाउंटिंग, मेजरमेंट, आप हर जगह स्टेप पे मेजरमेंट लेते हो, रिपोर्ट करते हो, रिपोर्ट बनाते हो, और देन यू आर टेकिंग द अकाउंटिंग। हर जगह जो आपने बजट फिक्स किया है उसके ताल्लुक से आपने बराबर यूटिलाइजेशन हुआ, बराबर रिटर्न मिला, तो देयर शुड बी अकाउंटिंग। अगर अकाउंटिंग नहीं है तो यू कैन नॉट एबल टू जज। ईच एंड एवरी वेयर शुड बी इट इज द अकाउंटिंग एट द प्रोडक्शन लेवल, अकाउंटिंग एट द मार्केटिंग लेवल, अकाउंटिंग एट द परचेसिंग लेवल, all these are needed. Then management audit, the audit is also very important. ye humko humne paisa kahan pe laga, ye galat jagah to nahi laga, unnecessary tools of purchasing to nahi ho gayi, unnecessary raw material purchasing to nahi ho gayi, raw material quality ke hisab se bhi aap check kar sakte hain. So that is nothing but audit, hai na. Audit it may be in terms of quantity, audit intent it may be in terms of the quality, and that can be assessed and audited each and every work. Okay,
Now, also there are varying techniques, SWOT and CPM analysis. There is critical path method, program evaluation, and review technique. This is nothing but the management techniques that you have to accomplish the certain task in a given period. So you can see कि कब हमको परचेस मटेरियल होगा, मटेरियल आएगा तो हम इसका ये बनाएंगे, उससे ये एक्टिविटी फिल होगी, फिर दूसरी एक्टिविटी, उसके प्रीसीडिंग और सक्सेसिंग एक्टिविटी कंप्लीट होना चाहिए, फिर उसके बाद की एक्टिविटी। तो हम ऐसे डिफरेंट वेज में अलग अलग पास से हम देखते हैं कि हमको कौन सा क्रिटिकल पार्ट है और कैसे हम लोग कम टाइम में ज्यादा प्रोडक्शन या कम टाइम में गुड क्वालिटी प्रोडक्शन और अच्छा प्रोडक्शन यू कैन से यू कैन गेट एंड व्हाट इज द इफेक्ट ऑन द सेल्स आल्सो यू कैन एनालाइज। सो दिस इज द डिफरेंट टेक्निक्स ऑफ एनालाइजिंग द एक्टिविटी और सेटिंग ऑफ द एक्टिविटी और मैनेजमेंट ऑफ द एक्टिविटी दैट इज प्लान्ड अर्लियर बिफोर स्टार्ट ऑफ एनी Management Information System. This is also MIS system. You can see so these softwares are also available to manage the things online, so that you can come to know each and every steps. So what we learned today? Today we have learned about the managerial control actions and the remedial measures required. हमने आज जो जो पढ़ा उसका जो टेक अवे फाइनल कि किस तरह मैनेजरियल कंट्रोल हम लोग कर सकते हैं, करना चाहिए, और उसमें उससे हमको कंट्रोल से हम क्या रिमेडियल एक्शंस और मेजर कर सकते हैं, या उससे हमको मालूम होगा कि कंट्रोल से कि कहाँ पर प्रॉब्लम है, कहाँ पर करेक्टिव मेजरमेंट ले सकते हैं। तो डेट इज ऑल अबाउट द controlling of the activity, controlling at the workplace, at the organization, or it may be institution, or it may be the project, different projects as per the site conditions. So that is nothing but today's final takeaway. The reference is your MSBD reference manual, learning manual already available on the internet. I am shared with you. So thank you for joining today. If you have any doubt, you can ask with me. Otherwise, we will stop here. Sir, वो micro project का हाँ बोलिए। Sir, micro project में क्या बनाना है? Topic? इसमें मैंने topic आपको दिया ना, कोई भी industry आपको या कोई भी project आप लेके उसकी स्टडी करना है आपको, किस तरह डिफरेंट लेवल ऑफ मैनेजमेंट दे विल वर्क। तो आप केस स्टडी भी कर सकते हो कोई कंपनी की लेकर, है ना, और उसमें मैंने ऑलरेडी आपको सम टॉपिक्स एज ए रेफरेंस दिया हुआ है, उससे रिलेटेड आप रिपोर्ट बनाइए, केस स्टडी बनाइए, प्रेजेंटेशन बनाइए, या कोई कंपनी का वर्किंग मॉडल बनाइए, या शॉप फ्लोर पे जब मैनेजमेंट होता है उसके ताल्लुक से बनाइए, या टॉप मैनेजमेंट के ताल्लुक से बनाइए, रिलेटेड टू योर सब्जेक्ट, या सुपरवाइजरी लेवल पे आपका डायरेक्टिंग और कंट्रोलिंग है उसके ताल्लुक से आपको बनाइए। तो दैट इज नथिंग बट योर मैक्रो प्रोजेक्ट, है ना, और उसमें आप एक दो दिन अगर आप अच्छी तरीके से बैठे स्टडी किए कोई कंपनी का नेट से निकाल कर केस स्टडी, और फिर उसके ऊपर से आपको क्या लगता है आप उसको अपने उसमें कन्वर्ट करके यू कैन मेक गुड प्रेजेंटेशन रिपोर्ट, और कहाँ पर कुछ आपको खामी नजर आ रही है वो आप हाईलाइट कीजिए, कहीं पर उन्होंने अच्छा काम अच्छा मैनेजमेंट किया है तो उसको बताइए। तो दैट इज नथिंग बट मैक्रो प्रोजेक्ट इन मैनेजमेंट। कोई साइट वर्क बिल्डिंग का आप ले सकते हैं, कोई ब्रिज का प्रोजेक्ट ले सकते हैं आप, ट्रांसपोर्टेशन में कोई प्रोजेक्ट ले सकते हैं, हाइड्रोलिक से रिलेटेड डैम्स वगैरह है, ऑटोमेशन कंट्रोल है, इरिगेशन सिस्टम है, बहुत से ऐसे वहाँ पर हमको मैनेजमेंट की जरूरत है। तो एवरीवेयर एवरी प्रोजेक्ट नीड्स अ मैनेजमेंट।
और यू कैन एनी मोर डाउट.